نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. قرآن پاک میں سب سے چھوٹی سورہ وہی ہے جس کی ابھی میں نے تلاوت کی ہے، لیکن مضامین کے اعتبار سے بہت بڑی سورہ ہے. یہ اللہ تعالیٰ کی شان ہے کہ اللہ تعالیٰ اس چھوٹی سورہ پہ بہت سی باتیں بیان فرما دی اللہ تعالیٰ. چنانچہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں بطور امتنان کے، احسان جتلانے کے طور پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے آپ کو کوثر دیا ہے. کوثر سے مراد حوض کوثر، نہر کوثر، یہ عام طور سے مشہور ہے. لیکن کوثر کے معنی در حقیقت خیر کثیر کیا ہے کہ بہت سی خوبی والی چیزیں ہم نے آپ کو دی ہیں. اس میں سے ایک دین کامل ہے. ہم نے آپ کو دین کامل دیا، یہ بہت بڑی نعمت آپ کو دیا ہے. کوثر کے ذمن میں یہ بھی ایک ہے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. ہم نے آپ کو دین کامل دیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. دین کا کامل ہونا یہ بہت بڑی نعمت ہے. پہلے امتیوں کو دین کامل نہیں ملا تھا. پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ شخصیت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل و کرم سے دین کامل دیا اور ہم سب کو اس کا ایک فرد بنایا. ہمارے لیے بھی کتنی فضیلت کی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دین کامل دیا، نبی کامل دیا، کتاب کامل دیا، سب کچھ اللہ تعالیٰ نے عطا فرمایا. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جو متعلق خود حضور سے فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرماتے ہیں انا آتینا کل کوثر، ہم نے آپ کو خیر کثیر دیا، بہت کثرت، بہت بڑی نعمت دیا ہے. اس میں سے ایک قرآن پاک بھی ہے، کامل دین بھی ہے، آپ کو شفاعت کبری یہ بھی ہے. تمام چیزیں جتنی بڑی ہو سکتی تھی سب کو ہم نے دے دیا ہے. اس میں سے ایک حوض کوثر بھی ہے، نہر کوثر بھی ہے. یہ سب نعمتیں ہیں جن کو ہم نے عنایت کیا آپ کو. اس پر آپ کو شکر ادا کرنا چاہیے. جب اتنی بڑی نعمتوں سے ہم نے آپ کو نوازا ہے، مشرف کیا ہے، تو پھر ہمارا بھی حق ہے کہ آپ اس کے مطابق عمل کریں، اس کا شکریہ ادا کریں، اس کا احسان مانیں. تو کون احسان؟ اللہ تعالیٰ نے خود ہی بدلا دیا کہ احسان ماننے کی صورت یہی ہے، شکر ادا کرنے کی صورت یہی ہے. فصل لے لے رب دے گا، آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھیے، یہ شکریہ. ہم نے کوثر دیا، خیر کثیر دیا، بہت سی خوبیوں والی چیزیں دیا آپ کو. تو چونکہ نعمت بڑی ہے، اس بنا پر اس کا شکریہ بھی بڑا ہونا چاہیے. وہ کس سے ہوگا؟ نماز سے ہوگا. معلوم ہوا کہ نماز کی بڑی اہمیت ہے، تبھی تو فرمایا اللہ تعالیٰ ہے. امت بھی اس کی محتاج ہے، کیونکہ امت کو بھی کوثر کا حصہ ملے گا. حوض کوثر کو امت جائے گی، سیراب ہوگی. تو صرف یہ نہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حوض کوثر مل گیا تو وہی شکریہ کی مستحق نہیں، بلکہ پوری امت کو لازم ہے کہ وہ شکر گزار ہو کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوثر دیا گیا.
और इंशाअल्लाह अल-अज़ीज़ हम सब कौसर पर जमा होंगे और सैराब होंगे। इस बिना पर फरमाते हैं अल्लाह ताला ने खुद इरशाद फरमाया फसल ले ले रब देगा, तो आप नमाज पढ़िए अपने रब के लिए, क्योंकि कुफार मुशरिकीन भी कुर्बानी करते थे, कुफार मुशरिकीन भी कुर्बानी करते थे, अपने बुतों को कुर्बानी करते थे, तो अपने बुतों के लिए वो कुर्बानी करते थे। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि नहीं, आप अपने रब के लिए कुर्बानी कीजिए, रब के लिए नमाज पढ़िए, रब के लिए अपने रब के लिए तिलावत कीजिए, अपने रब के लिए जिक्र कीजिए, इताअत और फरमाबरदारी बुतों के लिए नहीं बल्कि रब्बुल आलमीन के लिए। वो रब जो वहदहु ला शरीक लहु, उसका कोई शरीक नहीं है, उसका उसकी नमाज पढ़िए, उसके इताअत कीजिए, उसके सामने झुकिए, उसके लिए सजदा कीजिए, उसके लिए रुकू कीजिए, उसके लिए तिलावत कीजिए, ये कहना है फसल ले ले रब देगा, अपने रब के लिए आप नमाज पढ़िए। नमाज जामेउल इबादत है, माने कि नमाज जामेउल इबादत है भाई, एक हज है, नमाज में हज भी है, उसमें तो एहराम बांधता आदमी, इसमें तहरीम में बांधता है, तो हज वाली सूरत आवेगी नहीं। नमाज में रोज़ा भी है, फिर रोज़ा में खाना पीना छोड़ता है, और नमाज में तो खाना पीना भी छोड़ता है और बातचीत भी छोड़ता है, तो नमाज से भी, नमाज में रोज़े से भी ज़्यादा अहमियत है, दो चीज़ होगी। अब एक चीज़ मेरा मुश्किल था कि ज़कात कैसे नमाज में है, तो हमारे शाह अब्दुलाजीज़ साहब ने फरमाया बहुत उमदा कि नमाज के लिए ज़रूरी है कि सत्रह औरत हो, जब सत्रह औरत कैसे होगा, कपड़े से होगा, और कपड़ा यूँ ही मिलता है क्या, गिमल लगाए तितम में होता है, तो नमाज में ज़कात भी हो गया। ये शाह साहब ने लिखा है नमाज में क्या है, रोज़ा भी है, क्योंकि रोजे में तो खाली खाने पीना छोड़ा जाता है, बोलना नहीं छोड़ा जाता, और नमाज में क्या है, खाना पीना भी छोड़ता है और आदमी बोलना भी छोड़ता है, तो रोजे वाली कैफियत नमाज में उस रोजे से भी ज़्यादा है। और कौन है, हज है, एहराम बांधा जाता है, होता है यहाँ तहरीम बांध दिया, बोल भी नहीं सकते, वहाँ तो एहराम बांध के बोलता है कि नहीं आदमी, खूब चलता है फिरता है बोलता है, लेकिन ये तहरीम ऐसा है जिसमें बोल भी नहीं सकता, तो मालूम हुआ कि हज भी है नमाज के अंदर। अब मैं ज़कात का मसला नहीं समझ में आता था, शाह साहब ने लिखा, शाह साहब ने लिखा कि यहाँ से यहाँ तक पर्दा फर्ज है, अगर आप यहाँ कपड़ा यहाँ ना पहनते, मर्द हो या औरत, तो नमाज होगी नहीं नमाज होगी, इसके लिए किसकी ज़रूरत पड़ेगी, कपड़े की ज़रूरत होगी। अभी से जब सुनोगे तब आएगा, समझ लेना, सुने हुए हैं तुम्हारी उम्र से, सुनते सुनते अब इतने पर हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह कहीं अब रुकावट मुझको नहीं है, चाहे दुनिया किसी गोशे जहाँ हम बयान करेंगे सब लोग सुनेंगे इंशाअल्लाह, समझेंगे नहीं, ये लोग भी सुन लें, सुना है हमने। एक बात कहते हैं, जुम्मा के दिन हम लोग चले जाते थे कारी साहब, शादी जब हुई भाई साहब ही थे हम भी, उन्होंने फरमाया कि भाई तुम लोग जुम्मा के दिन अपने घर क्यों चले जाते हो कारी साहब, तो किसी ने कहा होता तो वहाँ जो ना गुसल करना, कहा यहाँ नहीं गुसल कर सकते क्या, कहा यहाँ गुसल काली साहब में जाके गुसल करते हो, पानी गर्म करते हो, कहा और बात ये कहानी है, फरमाया है कि जुमा ही के दिन तो उलमा आते हैं, मैं उलूम बयान करता हूँ, अब तुम लोग नहीं रहते तो मुझे अफसोस होता है, फिर कभी नहीं गए हम लोग काली साहब, भाई साहब को भी मैं कहता हूँ, अभी वो भी नहीं गए, समझ गई बात, हम लोग काली साहब इसलिए चले जाते थे कि वहाँ आज़ादी से नहाए धोएंगे ये करेंगे, कहाँ यहाँ नहीं कर सकते क्या तुम, और लेकिन बात ये कहनी है, जब सब कारी रियासत अली वगैरह का नाम सुनागा, वो लोग बड़े बड़े चोटी गोल में आते थे, हम लोग क्या मीला मुंशी वगैरह पढ़ते थे रातुना वगैरह, ये हजरत को गवारा नहीं हुआ कि उन उलमा के सामने मैं बयान करूँ, ये तालिब इल्म जो हम लोग थे हिम्मत रहता ही था, वो बारा सुनता रहा, अल्लाह ताला का शुक्र है कि कोई मौका नहीं आता, मारी इतनी देर में कितने मजामिन आए तुम कह नहीं सकते, मैं एक दो घंटा बयान कर सकता हूँ, इतने मजामिन जितने मजामिन हैं बयान कर सकते, सब लोग पसंद करेंगे नहीं, अल्लाह का शुक्र है, ए अल्लाह अपने फजल करम से हमारे दिलों में नाफे मजामिन डालिए। बहरा तो ज़कात का मतलब ये रहता है कि इतनी देर तक कपड़ा क्या ज़रूरी है, बगैर उसके न औरत की नमाज होगी न मर्द की, दोनों में औरत को तो और ज़्यादा कपड़े की ज़रूरत है, तो कपड़ा कैसे मिलेगा,
खरीदा जाएगा तब मिलेगा, उसके लिए रुपया खर्च होगा। मालूम है नमाज की सेहत के लिए रुपया खर्च करना भी जरूरी है, जैसे बोलना खाना इसी तरीके से ये भी है। बाहर है नमाज फसल दे दे रब दे, अपने रब की नमाज, अपने रब के लिए नमाज पढ़िए, भूतों के लिए नहीं, अपने लिए नहीं, अपने नाम नमूद के लिए नहीं, बल्कि अपने रब के लिए नमाज पढ़िए। कितनी दफा मालूम हुआ कि इतनी बड़ी नेमत का शुक्रिया क्या है, नमाज से अदा होगा। उसके बाद कहते हैं फसल दे रब का वन हर और कुर्बानी कीजिए, ये दो चीज है। नमाज जो है जिस्मानी इबादत है और कुर्बानी माली इबादत है, दोनों चीजों की जरूरत है। मैंने कहा ना कि एक ही में सब कुछ बयान कर दिया जाता है ना, अपनी नेमत का भी जिक्र कर दिया कौसर कह करके, और उसके शुक्रिया के जो नेमत जो अमल है उसको भी बयान कर दिया कि अगर तुम नमाज कायदे से पढ़ोगे और कुर्बानी करोगे, कुर्बानी हर किसी की वाजिब फर्ज है, बहुत सी कुर्बानियां हैं, तो उसका हक अदा हो जाएगा। फसल ले ले रब का मन हर, अपने रब के लिए नमाज पढ़िए। रब के लिए नमाज पढ़ना मामूली नहीं है, रब के लिए नमाज पढ़ना। एक बुजुर्ग थे, उन्होंने 25 साल गालिबन या 20 साल, मैंने हजरत सुना अरब आलिम ने भी लिखा है इसको, नमाज पढ़ते थे तकबीर तहरीमा के साथ। सुन रहे नहीं, तुम भी समझ रहे नहीं, तकबीर तहरीमा के साथ 20 या 25 साल से नमाज पढ़ा उन्होंने। एक मरतबा तकबीर तहरीमा उनकी छूट गई, सुनो तो उनके दिल में आया कि ये मुसल्ली लोग आज कहेंगे कि बहुत नमाज के पाबंद थे तकबीर तहरीमा के, आज छूट न गई, ये उनके दरमियान में छेद पैदा होती है कि नहीं, ये उनके दिल में ख्याल हुआ। तुम समझ रहे हो ना, ये तो उफ़ ये जो हमने नमाज पढ़ी है तो मालूम है कि इन मखलूक के लिए पढ़ी है, इन लोगों के लिए पढ़ी है। अब तक तकबीर उला की तरह हम पढ़ रहे थे, किस लिए पढ़ रहे थे, गोया कि इन लोगों की तारीफ हो, जब नहीं पढ़ सके तो छेप हो रही है कि ये लोग आज कहेंगे कि छोड़ने गई 25 साल की नमाज की याद किया उन्होंने कि अल्लाह के लिए नहीं पढ़ा था मैंने नमाज। ये मैंने हजरत से भी सुना, वहाँ शाहतुल्ला साहब से अरब आलिम जो है महबूब ने तर्जमा किया उसमें भी लिखा हुआ है, उसने भी लिखा। मालूम हुआ कि तकबीर तहरीमा जो है जरूरी है, लेकिन अल्लाह के लिए होना चाहिए, मखलूक के लिए होगा तो कोई एतमाद नहीं। इस तरह लोगों ने अपने नमाजों को दुरुस्त किया है, मुझे नमाजों को ठीक किया है, आज कोई इसका एहतमाम नहीं। फसल ले ले रब, अपने रब के लिए नमाज पढ़िए। तकबीर तहरीबा में रब के लिए होना चाहिए, रुकू सरदार रब के लिए होना चाहिए, तब मोतबर में कोई एतबार नहीं। ऐसी नमाज फेंक दी जाती है, बहुत डरने की बात है। हदीसों में आता है कि बहुत से नमाजी ऐसे हैं कि उनकी नमाज उनके मुंह पर फेंक दी जाती है, मार दी जाती है, ले जाओ हमको इसके नमाज की जरूरत नहीं। तो ये कैद जो लगाई फसल ले ले रब का, अपने रब के लिए नमाज पढ़िए। ओली नास अदर नास वह अदर नास हिजुलबैत है, कहाजुलबैत वह अदर नास वलन्नास है वह अलन्नास है ना वह अलन्नास हिजुलबैत मनी सताए नहीं सबीरा वह अलन्नास हिजुलबैत, लोगों पर बैत का हज करना है, ज्यादत करना है। मनी सताए नहीं सबीरा, जो ताकत रखते हैं उनके लिए। अल्लाह का शुक्र मैंने बम्बई में बहुत बड़े होटल में बयान किया, वहाँ अब्दुल्ला कापुदरी थे, हैरत में हो गए। मैंने कहा हज के लिए सब लोग जा रहे थे, वालन्नास हिज्जुल बैत मनी सताए ले, वालन्नास हिज्जुल बैत लोगों पर वाजिब है हज करना, मनी सता वालन्नास हिज्जुल बैत बैतुल्लाह का हज करना यह वाजिब है, जरूरी है, लेकिन कैद लगा दिया कि जिनको ताकत हो, सबके लिए नहीं। मालूम हुआ कि हज करना भी अल्लाह के लिए होना चाहिए, नमाज पढ़ना भी अल्लाह के लिए होना चाहिए, रोज़ा रखना भी अल्लाह के लिए होना चाहिए। क्या हम लोग जरूरी नहीं, सब बालिग हो गए हो तो मालूम नहीं ये सब जरूरी नहीं है सुनना, जिसको बुढ़ापे में सुनना जरूरी है और बचपन में सुनना जरूरी है, जवानी में सुनना सल ले आ। उनको याद होगा हम लोग गए थे वहाँ डॉक्टर फारूक के यहाँ, बकरी का एक आदमी बाकी था कि एक दिन हो गया था, कुछ ऐसी था उठे तो मैंने इसी पर बयान किया, मुझे याद नहीं कि कितनी तारीफ किया, मुझे समझ में नहीं आया कौन सी बातें थी तारीफ किया। मैंने कहा मैंने आदत सुना ही नहीं था, सच कहता हूँ
लेकिन वो मुझे भी याद है कि क्या उन्होंने तारीफ में कहा, इतना बड़ा बड़ा आदमी, वाह हजारों आदमी उनके आने जाने वाले, कहा मैंने आते ही सुना नहीं था, नातना को बयान किया था। तो ये सब चीज़ें बहुत से लोग कदर करते हैं, अल्लाह ताला मुझे भी इससे मुतासिर होने की तोफी महमद हो पाए। फसल ले रब देगा, अपने रब के लिए नमाज पढ़ी, फसल रब देगा वन हर, यही ना वन हर, और कुर्बानी कीजिए इसके लिए रब के लिए, जब वहाँ रब है नमाज के लिए, ये बदली इबादत के लिए क्या है, रब के लिए कीजिए, तो माली कुर्बानी भी तो रब ही के लिए होगी। अरे इन्ना आते इन्ना कल कौसर फसल ले रब देगा वन हर, और कुर्बानी भी कीजिए अपने रब के लिए, बुतों के लिए नहीं, यही शायद कह जगह था, यानी वहाँ रब का नहीं है। जब माली इबादत, जब बदनी इबादत के लिए नमाज के लिए रब की कह लगी हुई कि उसके लिए, तो माली इबादत के लिए कुर्बानी भी रब, नफ्स के लिए नहीं, शोहरत के लिए नहीं, दिखावे के लिए नहीं, रब के लिए कुर्बानी, तसल्ली ले रब का वन हर, अपने रब के लिए कुर्बानी। आज कुर्बानियाँ हो रही हैं, कैसे हो रही हैं, हर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि उम्मत को इसकी तरफ तवज्जो है, मत यही कर रहा हूँ। जैसे भी कर तो रहे हैं, अल्लाह ताला अपने फजल व करम से हम नालायकों पर रहम करेगा, इंशाल्लाह इस कुर्बानी को भी कबूल फरमाएगा, कुछ कमी होगी वो भी कबूल फरमाएगा, मैं तो उम्मीद रखता हूँ। मुझे दे करके कुर्बानी के बकरा खरीद के लुटे खुशी होती है कि अल्लाह अल्लाह के नाम पर यह कुर्बानी खरीद रुपया खर्च करें, खुश है खूब। लेकिन इसके अंदर अगर रूहानियत पैदा हो जाए, इखलास पैदा हो जाए, तो क्या कुछ भी बन सकता है इसे। तो सर ले लें रब को, अपने रब के लिए नमाज पढ़िए, रुकू भी रब के लिए, सजदा भी रब के लिए। शैतान ने भी सजदा किया था, बेइंतहा सजदा किया था, लेकिन रब के लिए नहीं किया था, जमीन की खराबत के लिए किया था, ताकि जमीन में खलीफा बन जाऊं। कुछ काम आया सजदा? कुछ नहीं काम आया। इसी तरीके से रब के लिए सजदा करो, रब के लिए कुर्बानी करो, फसल ले लो रब का वन हर, इन निशानियां का हुआ लबता, आपका बुरा चाहने वाला वही बदतर है। तुम बड़ी दकाते कि ये नबी जो है अभी ये मर जाएंगे, नहीं कि बेटा वेटा तो कोई है नहीं, ये दिन भी खत्म हो जाएगा। तुम बुरी कहते हैं जो चाहने वाला वही दुमबुरी था, वही मंसूर मकतूल, अभी देखा मालूम सबको कि जो ये कहता था उसका कहीं नामो निशान है, कहीं पता न उसके लड़के को पता, न लड़के को पता, कहीं नहीं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अब भी रूहानी औलाद मौजूद है, सादात भी है, हजरत फातिमा से नसल भी चल रही है, जरूरी थोड़ी कि नसल सिर्फ मर्दों ही से चले, हजरत फातिमा क्या है ना सैयद है कि नहीं, और रूहानी औलाद सारी दुनिया में है। शाह फैसल का जब इंतकाल हुआ है तो सब झंडे सन्नगु हो गए, तमाम दुनिया के अमरीका हुई है, लेकिन सऊदीया का झंडा सन्नगु नहीं हुआ, तो उस पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह लिखा हुआ है। मैंने सुना हस में आ रहा था उस वक्त, तो कहा कि ये झंडा नगर नहीं, ये शाह फैसल का झंडा नहीं है, ये अल्लाह रसूल का झंडा, ये कभी सन्नगु नहीं हो सकता। इन नशानी है का हुआ आपका बुरा चाहने वाला, आपको तुम बुरी मखतून नसर कहने वाला कि नसर की मखतू हो गई, वही उसका कहीं पता नहीं। आज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नस्ल इनास यानी औरतों वाली नसल तो अभी चल रही है, हजरत फातिमा, हजरत हसन, हसनी क्या मोरी सलमान वगैरह हसनी हुसैनी है कि नहीं, मौजूद है हुसैनी, मोरी सलमान कौन है, हुसैनी है, और मौला अली मियां कहा है हसनी है, दोनों में फर्क है, वो हुसैनी जरूर लिखते हैं, जो चांद चांद दिखाते हैं दिखाते हैं, हुसैनी माशाल्लाह जज्बा होता है उनके अंदर ज्यादा, बहरहाल दोनों दिखाते हैं, हुसैनी भी है और हसनी भी अभी मौजूद है नसल। अल्लाह ताला इस नसल को भी बाकी रखे, उनके तरीक को बाकी रखे, उनके दीन पर हम सब लोगों को बाकी रखे। और बात यह कितने बड़े बुजुर्गान दीन है, मामूली बुजुर्गान दीन है, सब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को इख्तियार किए हुए हैं, उनके तरीक को चला रहे हैं, उनके बातिनी तरीक को भी चला रहे हैं, बातिनी निस्बत के बहुत से हामिलीन हैं। अल्लाह ताला हम सब लोगों को तौफीक दे
इन बातों के इन अमलों पर अमल पैदा होने की तौफीक दे, उससे ज़्यादा क्या कहूँगा। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे। आज इसकी ज़रूरत है, जो तालीमात नबवी हैं उनको इख्तियार किया जाए, बहुत बड़ी ज़रूरत है। आज रस्मी चीज़ें तो कुछ हैं नहीं, हकीकी चीज़ें भी आनी चाहिए। अल्लाह हम सबको इसकी तौफीक दे। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।